नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि जब भी आप बेसमेंट की जब प्लम्बिंग करते हो तो उसमें क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान देने की होती हैं। सबसे पहली बात तो इसमें से आपको स्लोप देखना बहुत ज़रूरी होता है। दूसरे नंबर पे जितने भी आपके बेसमेंट की प्लम्बिंग है इसकी सारे के ऊपर कैप लगी होनी चाहिए, क्योंकि जब आप इसमें रॉक डालोगे तो कोई ना कोई पीस जाके बीच में फंस जाएगा और वो बाद में निकालना बहुत ज़्यादा ही मुश्किल हो जाता है। दूसरी बड़ी बात है कि आज की जो भी आपने प्लम्बिंग करवाई है ये अकॉर्डिंग टू आपके प्लान बेसमेंट डेवलप करनी है उसके अकॉर्डिंग टू होनी चाहिए। और साथ कर इसके जो क्लीन आउट होते हैं, बैक वाल होता है, ये भी आपको पूरा ध्यान देने के लिए होता है। बाकी कुछ भी तरह की आपको कोई इंक्वायरी चाहिए तो प्लीज़ मुझे मैसेज करना। मिलेंगे एक नई वीडियो में। धन्यवाद।